बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ऑलराउंडर इमरान। जो नए देखने वाले भाई हैं जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। शुक्रिया। आज आपके लिए पोर्सलिन आयरन कनेक्टर लेके आया हूँ, जिसे पोर्सलिन और पत्थर वाला कनेक्टर भी कहते हैं, जो बहुत ही अच्छा बना हुआ है। फरहान आपको दिखाता है। फरहान, कनेक्टर चाहे दिखाओ। ये देखें जी, इसके अंदर ये पोर्सलिन लगी हुई है, जिसे पत्थर भी बोलते हैं, और ब्रास की पतरी है, और इसकी क्वालिटी अच्छी है। हीटर को लगता है और धोबीसरी को भी लगता है। इसकी कीमत भी बहुत ही नहायत मुनासिब है। ये ऊपर से अनब्रेकेबल है और अंदर से हीट प्रूफ पोर्सलिन लगी हुई है। डब्बे में 1 दर्जन होता है, जिसकी कीमत है 480 रुपये दर्जन, 40 रुपये का पीस पड़ेगा। माल में देखें, काफ़ी शाइनिंग वगैरह भी है। ब्रास का मटेरियल इस्तेमाल किया गया है। ये देखें, काफ़ी मोटी पतरी लगी हुई है ब्रास की। कीमत भी मुनासिब है, 40 रुपये का पीस है। आपको चाहिए तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, दोस्तों में शेयर करें। आपका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।